बच्चों तुम यहीं रहना, मैं कुछ खाने को लाती हूँ। रिंकू ये देख कितने सारे बिल्ली के बच्चे। अरे ये कुत्ता तो बिल्ली के बच्चों को परेशान करेगा, चलो इन्हें घर लेके चलते हैं। हाँ चलो। ये बच्चे इतनी मियाऊ मियाऊ क्यों कर रहे हैं? लगता है इन बच्चों को भूख लगी है। हाँ चलो इन्हें खाना खिलाते हैं। अरे ये तो एक ही बच्चा है, और बच्चे कहाँ गए? वो रहा एक बच्चा। लगता है और बच्चे अंदर हैं। जल्दी से बच्चों को पकड़ो। मियाओ ले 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 ले। कहाँ गया बच्चा? वो रहा बच्चा। ले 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 आजा आजा आजा। वानी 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 ले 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 आजा ना। आजा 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 आजा। अरे कहाँ भाग रहा? ले आजा ना। आजा आजा आजा। रुक जा। ले ले ले। अरे नहीं, अब इस बच्चे को अलमारी से नीचे कैसे उतारूं? आइडिया। ले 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 आजा ना। आजा ना। ले ले। अब कहाँ भागेगा? ये पकड़ लिया। आजा आजा ले ले ले। कहाँ गया बिल्ली का बच्चा? आजा आजा ले ले ले। रुक जा। ले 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 आजा आजा आजा। आजा आजा ले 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 ले। आजा आजा। अरे अब इस बच्चे को नीचे कैसे उतारूं? ले आजा नीचे आजा। ले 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 नीचे आजा। ले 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 ले। जल्दी इस बकेट को हटाओ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। रुक जा। ले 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 आजा आजा आजा। ये बच्चा तो मजे से नहा रहा है। पकड़ लिया। मियाऊ मियाऊ ले आजा आजा आजा। ले ले। कहाँ गया बच्चा? वो रहा बच्चा। अच्छा बच्चू, तो यहाँ छुप के बैठा है। ये पकड़ लिया। ये बिल्ली के बच्चे तो बहुत शैतान हैं। चलो हम इन बच्चों के लिए घर बना देते हैं, वरना ये वापस इधर उधर भाग जाएंगे। हाँ चलो बनाते हैं। ये घर तुम्हारे लिए। चलो अब बच्चों को दूध पिलाते हैं। चलो अब इन बच्चों के साथ खेलते हैं। लो बच्चे लोग बॉल के साथ खेलो। ये बिल्ली के बच्चों को क्या हो गया? ये खेल क्यों नहीं रहे? लगता है इन्हें अपनी मम्मी की याद आ रही है। चलो इनकी मम्मी को ढूंढते हैं। कहाँ होगी इनकी मम्मी? वो देखो, वो रही इनकी मम्मी। जाओ बच्चों अपनी मम्मी के पास। मेरे प्यारे बच्चों, तुम कहाँ चले गए थे? मैंने तुम्हें कितना ढूंढा। इन बच्चों को हम अपने घर लेके चले गए थे, इन्हें डॉग परेशान कर रहे थे। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद।